हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के सेशन में मैं आपको बताऊंगा कि भाई अगर आपकी खांसी अगर जा नहीं रही, गीली खांसी है या फिर सूखी खांसी है, कोई सी भी आपकी खांसी है वो अगर जा नहीं रही है, आपने BM वगैरह साइरप, टसिन DMR वगैरह साइरप यूज़ कर ली है, उसके बाद फेंसिडिल DX अबॉट की यूज़ कर ली है, टसिन DMR यूज़ कर ली है, बहुत सारी साइरप, अस्ताकाइन DX यूज़ कर ली है, अस्ताकाइन यूज़ कर ली है, ग्रिलिंगटस BM भी यूज़ कर लिए, फिर भी अगर आपकी खांसी अगर नहीं जा रही है, मतलब एलोपैथिक मेडिसिन आपने सारी ट्राई कर ली, उसके बाद भी आपकी खांसी नहीं जा रही है, आप डॉक्टर को दिखाएंगे तो डॉक्टर का एंटीबायोटिक्स वगैरह देंगे या फिर इंजेक्शन वगैरह देंगे या फिर ड्रिप वगैरह लगाएंगे, ठीक है। उसके बाद भी आपकी खांसी में कुछ आराम नहीं मिल रहा, आपको गीली खांसी हो रही है या सूखी खांसी हो रही है, मैं एक सायरप बताऊँ आपको, उसकी वजह से क्या है, आपकी खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। अगर गीली खांसी अगर होगी तो वो तुरंत मतलब जो उसका कफ वगैरह है वो गीला होके मतलब थोड़ा सा निकलने की कोशिश करेगा, और जो कफ है वो म्यूकस वो बाहर निकलेगा, उस खांसी की जो खांसी का जो म्यूकस है वो बाहर निकलेगा, ठीक है। एक ऐसी सायरप है जिसका नाम है कॉफलेट सायरप, ठीक है। कॉफलेट में XT भी आती है, कॉफलेट में तो वो वाली नहीं लेनी है, आपको प्लेन कॉफलेट लेनी है। 100 ml में आती है, हिमालय कंपनी इसको बनाती है, पूरी आयुर्वेदिक मेडिसिन है, इसके अंदर सारे आयुर्वेदिक कंटेंट मिलेंगे आपको। पर ये कॉफलेट सायरप अगर आप यूज़ करेंगे तो उसको, अगर आप अडल्ट हैं, जैसे आपकी 20 से अगर एबोव एज है आपकी, तो उसको 10 ml दिन में 3 से 4 बार आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इसको आप यूज़ अगर करें तो पहले आप गुनगुना पानी ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि जब तक आप गुनगुना पानी नहीं पिएंगे तब तक आपको इस दवाई से कोई भी रिलीफ नहीं मिलेगा। पहले आप गुनगुना पानी लीजिए, उसके बाद पहले गुनगुना पानी पीने के बाद फिर ये सायरप पीजिए, ताकि आपका जो गला है वो पूरा डायलेट हो जाएगा, ठीक है। आपके अंदर जितना भी म्यूकस होगा, आपके जो फेफड़ों में जमा हुआ होगा, पुराना बलगम भी जो होगा ना, उसको ये बाहर निकालने की कोशिश करेगा, ठीक है। आप इसकी सायरप को 1 बार 2 बार 3 बार भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये आयुर्वेदिक मेडिसिन है, आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज़ है इसके अंदर, तो उससे कोई भी इतने साइड इफेक्ट्स नहीं होंगे जो कि एलोपैथिक मेडिसिन से होते हैं, ठीक है। इसके साथ में एंटीबायोटिक्स वगैरह ज़रूर लें, जैसे कि आप मॉक्सिसिलिन 625 ले सकते हैं, ताकि जो भी म्यूकस है वो जो बैक्टीरिया अगर पैदा कर रहा है उसको मार के दूसरे म्यूकस के जो बैक्टीरिया है वो पैदा नहीं होने देता है, ठीक है। तो ये मॉक्सिसिलिन 625 यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद अगर ये यूज़ नहीं करें तो आप एंटीबायोटिक, बहुत ही शानदार रिजल्ट है इसका, सेफाडॉक्सिन 200 यूज़ कर सकते हैं, मैकपॉट 200 के नाम से मेडिसिन आती है, मैनकाइंड फार्मा बनाती है, इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसे क्या लगा हुआ, अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। बहुत देर बाद में इस वीडियो को लेके आया हूँ, काफ़ी रिसर्च की मैंने, काफ़ी मेडिसिन, जबकि ये कॉफलेट सायरप मैंने खुद ट्राई की, ठीक है, उसके बाद ही मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि खुद ट्राई की तब जाके मैं आपको इतने कॉन्फिडेंस से बता रहा हूँ कि कॉफलेट सायरप जो है वो काफ़ी अच्छा यूज़ है इसका, ठीक है। इसकी मैं आपको लोजेंसेस में मेडिसिन बता दूंगा, कॉफलेट देख लीजिए, क्योंकि मैं खुद ट्राई करने लगा हूँ। ये अगर आप खाएंगे ना, जैसे कि ये अगर आप जो कॉफलेट की लोजेंसेस है, अगर आप इसको अगर खाएंगे, अगर चूसेंगे, आपको तुरंत ही आराम मिल जाएगा, इतनी बढ़िया मेडिसिन है, ठीक है। तो लाइक कीजिए वीडियो को और सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तक के लिए बाय बाय, शुक्रिया, अलविदा दोस्तों।